जब बेबी गिलेमोट चट्टान से छलांग लगाते हैं तो उन्हें पता भी नहीं होता है कि इससे उनकी जान भी जा सकती है, क्योंकि जब वे पहली बार उड़ान भरने की कोशिश करते हैं तो उनके पंख पूरी तरह विकसित नहीं होते, जिससे वे ठीक से उड़ नहीं पाते और नीचे गिरते हुए चट्टानों से जा टकराते हैं, जहां चट्टानों में छिपी यह फॉक्स उनकी कमजोरी का फायदा उठाकर उसे अपना लंच बना लेती है। अगर कोई चूजा किसी तरह इन चट्टानों से बचकर पानी तक पहुंच भी जाता है तो रिंगोल उसे अपना शिकार बना लेते हैं और पूरे संघर्ष में मां गिलेमोट अपने बच्चे को बचाने के लिए पूरी ताकत लगा देती है। और फालतू वीडियो देखने से अच्छा है पेज को सब्सक्राइब करो, रोज कुछ नया जानो।